मित्रों नमस्कार। सिद्ध आयुर्वेद चैनल पर आपका स्वागत है। और आज फिर एक समस्या, पुराना नज़ला जुकाम खांसी। पुराना नज़ला जब किसी व्यक्ति को रहता है तो उसका प्रतिकूल प्रभाव उसके पूरे शरीर पर पड़ता है। यहाँ तक कि समय से पहले उसके बाल सफ़ेद हो जाते हैं, नज़र कमज़ोर हो जाती है और पूरे स्वास्थ्य पर उसका प्रभाव पड़ता है। बार बार खांसी आना, नाक से कफ निकलना या लंग्स में कफ इकट्ठा हो जाना, इस प्रकार की जो समस्या होती है बहुत गंभीर समस्या है और इससे हमारे पूरे स्वास्थ्य पर प्रभाव पड़ता है। ये पूरे वर्ष तो व्यक्ति को सताता ही है और जब कभी ये ठीक भी हो जाता है तो पुनः जब कभी मौसम बदलता है, गर्मी से सर्दी या सर्दी से गर्मी, तो इसकी उत्पत्ति फिर से हो जाती है और फिर व्यक्ति इससे पीड़ित हो जाता है। तो ये बार बार इसका अटैक पड़ता रहता है और व्यक्ति परेशान होता रहता है। तो पुराना नज़ला, इसको कैसे ख़त्म किया जाए, इसका एक संपूर्ण नुस्खा मैं आज आपको देने वाला हूँ। और आयुर्वेदिक नुस्खा है, इसको आप विश्वास के साथ प्रयोग कीजिए और लाभ उठाइए। नज़ला चाहे कितना भी पुराना क्यों ना हो, बिल्कुल समाप्त हो जाएगा और उससे संबंधित जो भी समस्या है, जो भी बीमारी है, वो सब समाप्त हो जाएगी। तो आपको लेना है सबसे पहले तिलकटु चूर्ण 30 ग्राम 30 ग्राम तिलकटु चूर्ण ले लीजिए और अभ्रक भस्म 10 ग्राम ले लीजिए और रस सिंदूर ये भी 10 ग्राम ले लीजिए। तो ये 3 औषधियाँ हैं, तीनों को कूट पीस करके आपस में मिला लीजिए और रख लीजिए। और एक आती है अत्री फल कशनीजी, ये चटनी जैसी आएगी, 200 ग्राम का इसका पैक आता है, एक डब्बी आएगी ऐसी। ये यूनानी औषध है, इत्री फल कशनीजी। तो ये जो 3 औषधियाँ मैंने बताई है पाउडर के रूप में, इसमें से आपको लगभग 2 से 3 ग्राम की मात्रा लेनी है और इत्री फल कशनीजी में मिक्स करके गर्म पानी से सुबह शाम खाना खाने से आधा घंटा पहले लेनी है। तो इसको निरंतर आप प्रयोग कीजिए और नज़ला जुकाम खांसी को विदा कर दीजिए। ये एक सुरक्षित औषध है और संपूर्ण लाभ देने वाली औषध है। आपका कितना भी पुराना नज़ला जुकाम खांसी क्यों ना हो, समाप्त हो जाएगा। और बच्चों को इसी औषध को आयु अनुसार कम मात्रा में देकर के आप लाभ दे सकते हैं। भाइयों बहनों, चैनल को सब्सक्राइब करते जाएं, वीडियो को लाइक किया करें, सब्सक्राइब और शेयर किया करें और हमारे साथ बने रहें और इसी प्रकार से आयुर्वेदिक नुस्खों का लाभ उठाते रहें। और कमेंट में डालने से पहले आप वीडियो को अच्छी तरह से ध्यान से देखें और सुनें। और यदि वास्तव में कोई कमी रह गई है और आपको कुछ पूछना है तो आप पूछिए, उसका उत्तर आपको मिलेगा, संतोषजनक उत्तर मिलेगा। और बार बार मुझसे मेरा कॉन्टैक्ट नंबर, एड्रेस पूछने का कष्ट ना करें, ये मेरी आपसे विनती है। मैं आपको कमेंट के माध्यम से ही आपकी समस्याओं का समाधान करता रहूँगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।